ये आज हम आपको बताते हैं ऑयल फील्ड मोटर की फिटिंग किस तरीके से होती है। ये रही मोटर, ये रहे इसके टप, और ये है जो लिक्विड गैस किट होता है, इसे सील्ड करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये इसका नीचे का टप है, जहाँ से ये फिट होता है। इसकी जो सीट है इसको थोड़ा ठीक से साफ़ कर लें। ये नीचे का टप, ये इसका सारा सामान यहाँ रखा है। ये ऊपर का टप है, यहाँ से इसे साफ़ कर इस पर लिक्विड लगा दें ताकि ये सील हो जाए। देखिए मैंने लगाया है इसमें, इस तरीके से लिक्विड लगाना है ताकि इसमें पानी अंदर ना घुसे। इसे इस तरीके से सबसे पहले इसे फिट कर लें। तो देखिए इसे इस तरीके से ठोक लो तो ये इसमें बिल्कुल फिट हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल फिटिंग हो गई है। अब आते हैं ऊपर की तरफ। इसमें आपको रोटर डालना है। ये रोटर है, इसमें ऑयल सील देख लें सबसे पहले अच्छी साफ़ है, या अगर ख़राब है तो इसे चेंज कर लें। बेरिंगों को चेक कर लें। इसे इस तरीके से इसमें डालना है। ये देखिए आराम से ये डल गई। ये सील है, इसे चेक कर लें। ये हो गई इसके 3 तार, लाल, पीला और नीला। ये देखिए इसमें मार्किंग डली हुई है लाल RBY, यानी कि R में लाल, नीला, पीला। इसी तरीके से इसमें डली हुई है, लेकिन इसमें दिख नहीं रही है। तो जिस तरीके से इसमें डली हुई है इसी तरीके से इसमें तार लगाने हैं तीनों। ये भी इसमें भी इसी तरीके से लगाने हैं तार, जहाँ जो लिखा हुआ है उसमें वही तार लगाना है। इसमें इस तरीके से तार पुरा लो। ये थोड़ा कैमरा अपसेट हो गया। ये देखिए ये 3 तार इस तरह लगी। ये जो क्लिप है ये दूसरे ऊपर वाले हिस्से में लगेगी। इस पर सबसे पहले लगा लेते हैं लिक्विड ताकि ये सील्ड हो जाए। ये लिक्विड लगा लिया। अब इस क्लिप को इसमें लगाना है, ये आसानी से इसमें पुर जाएगी। इसे पेचकस की सहायता से अंदर तक घुसा दें। अब इस टप को लगाएं। तार को नीचे वाली जो कनेक्शन लीड से अच्छे से देख ले, ऐसा ना हो कि ये बेरिंग के और सीट के बीच में जाकर कट जाए। इसे ठीक से लगाना है देखकर। इसे भी इस पर कोई इस तरीके की चीज़ लगाए और इसे ऊपर से ठोक ले। ये इसे मैंने ठोका। ये देखिए ये फिटिंग हो गई। ये ठीक से फिर रही है। देखिए सापट अच्छे से घूम रही है। अब इसे औंधी कर ले, इसे थोड़ा साफ कर ले, मिट्टी लग गई थी इसमें इस वजह से। अब इसमें रबड़ का पैकिंग लगाना है। इसमें भी थोड़ा लिक्विड लगा लें ताकि ये लीक वगैरह करने की संभावना ना रहे। ये देखिए मैंने लगाया है इसमें लिक्विड, इसमें घुसा दिया है। इसमें सबसे नीचे वाला टप लगाना है, उसमें भी उसको भी साफ करके उसमें भी लिक्विड लगा लें। जो चीज़ दिखाने की बात है ना, ये देखिए थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सही लगाना, ज़्यादा नहीं लगाना। ये देखिए इसमें भी लगा दिया। अब इस टप को इसमें इस हिसाब से लगाया क्योंकि इसमें कट हुआ पड़ा है। ये जिस पर जो ये
पत्ती लगेगी जिस बोल्ट में, उस बोल्ट के सुई में आनी चाहिए। ये देखिए, ये जो कट है पत्ती लगने वाले बोल्ट के सीध में आनी चाहिए। अब इसे भी ठोक लें। अब ये लगा दिया। इससे क्या है कि ये टाइट हो जाएगी, पत्ती से कसेगी ना, इसलिए। अब इसे सीधी करते हैं और लगाते हैं इसमें पत्ती। इस तरीके से। अभी आप इसमें ऐसे देख रहे हो जिस तरीके से लगाना है, ये इस तरीके से इसका फिटिंग ठीक से आनी चाहिए। और ऊपर का बोल्ट भी लगा देना है। इसमें थोड़ा घुस नहीं जाता पत्ती में, इसमें जो बड़ पड़ गया इस वजह से इसे हथौड़ी ठोकना पड़ा, नहीं तो ये बगैर ठोके ही आ जाता है। इसे इसमें कस दिया ताकि ये पत्ती इसमें से निकले नहीं। इस बोल्ट को कस दिया। ये बोल्ट कस गया। इसमें से दोनों डिग्रियों को ऊपर वाले को खोल ले, नीचे वाले को नीचे तक कस दे। इसमें कस गई और ये इसमें कस गई नीचे तक। अब ये पत्ती ढीली नहीं होगी। ये कस गई। अब इसे नीचे से कसना है ताकि ये पत्ती टाइट हो जाए। इसमें लंकी का 6 mm बोल्ट है। ये बोल्ट थोड़ा टाइट है तो ये ऊपर वाले को कस लेते हैं। ये वाला कस रहा है। अब ये घूमेगी नहीं चाबी लगाने से, मतलब जो चाबी लग रही है इससे घूमेगी नहीं मोटर। आसानी से फंसेगा। इसे अच्छे से टाइट कर दें तो पत्ती जो है पीछे की तरफ खींचकर टाइट हो जाएगी। चुप रहे। धीरे कस जाएगी। जैसे जैसे बोल्ट कस रहे वैसे वैसे ये पत्ती टाइट होती चली जाएगी। अभी ये पत्ती टाइट ही लगभग हो गई। थोड़ा सा और ठोक ले। इस तरीके से ठोक कर ये कसकर कंप्लीट हो गई है। देखिए पूरी तरीके से ये फिट है। इसमें किसी प्रकार की कोई बीच में जगह नहीं बची है और जगह बचनी भी नहीं चाहिए, नहीं तो पानी घुस जाएगा। अगर आपको इस तरह की वीडियो और चाहिए और लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई नई वीडियो सबसे पहले आपके पास मिले, इसलिए आप बेल आइकन ज़रूर दबाएं। ये देखिए पत्ती टाइट है। ये देखिए सब अच्छे से घूम रही है। ये जो वाला बोल्ट है इसको खोलकर इसमें ऑयल भर देना है। लगभग 1 लीटर ऑयल आ जाता है इसमें, ट्रांसफार्मर ऑयल। ये वाली सील चेंज करनी है। ज़्यादातर ये सील 16 या 28 सात होती है, बाकी अलग अलग मोटर्स में अलग अलग नंबर की हो सकती है। ये इसकी कनेक्शन लीड है। ये मैंने बोल्ट खोल दिया। इसमें ऑयल भर लेंगे। लगभग इसमें 1 लीटर ऑयल आएगा।
अब इसको हटाते हैं ऑयल सील को। देखिए ये आसानी से हट गई है। और इसमें ऐसे ही दूसरी सील लगा देते हैं। ये देखिए आप इसमें देख सकते हो नंबर भी लिखे हुए हैं पीछे की तरफ 16, 28, 7। देखिए इस तरीके से लगाना है। ये देखिए आप बिल्कुल आसानी से इसमें लग जाएगी। देखिए इसमें आराम से ठुक गई है। इससे क्या है कि जो नीचे वाली ऑयल सील है उसमें कचरा, मिट्टी, धूल और आधे से पानी को तो लगभग यही रोक लेती है। तो नीचे की ऑयल सील ख़राब होने की संभावना होती नहीं है इस वजह से। अब इसकी सेफ्टी के लिए एक रबड़ का छल्ला लगाना पड़ता है। तो देखिए अब दिखाता हूँ आपको। ये है, इससे क्या है कि इसमें मिट्टी धूल इसमें भी नहीं जाती है, लाइफ ज़्यादा हो जाती है, इससे कटती नहीं है। ये नट बोल्ट के ऊपर लगाया जाता है ताकि इसमें मिट्टी धूल जंग ना लगे। हालांकि ये स्टील के होते हैं लेकिन फिर भी इससे थोड़ी और सेफ्टी हो जाती है। इस तरीके से ये मोटर फिट हो जाती है। अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए मोटर वाइंडिंग से संबंधित तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहेगी और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।